ट्रेन का लोको पायलट किसी जानवर या इंसान को देखकर आखिर ट्रेन को क्यों नहीं रोकता? असली वजह काफी इंटरेस्टिंग है, जिसे शायद ही आप जानते होंगे। आए दिन न्यूज में ट्रेन से कटकर मरने की खबरें आती रहती है। फिर लोग सोचते हैं कि ट्रेन का ड्राइवर कितना निर्दयी होते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि पायलट को अगर सामने से कोई जानवर या इंसान दिख रहा हो और ट्रेन की स्पीड कम हो तो ट्रेन का ड्राइवर ब्रेक लगाकर उसे जरूर बचा लेता है। लेकिन आमतौर पर जब ट्रेन तेज रफ्तार में हो तब इमरजेंसी ब्रेक लगाने का कोई फायदा नहीं रह जाता, क्योंकि 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही ट्रेन को अगर इमरजेंसी ब्रेक लगाकर रोका जाए तो इसके बावजूद भी ट्रेन 800 से 900 मीटर तक जाने के बाद ही पूरी तरह से रुक पाएगी। तब तक तो काफी लेट हो चुका होगा। इसके अलावा इमरजेंसी ब्रेक की वजह से ट्रेन में सफर कर रहे लोगों को जोरदार झटका लगेगा। दरवाजे के निकट खड़े पैसेंजर को बाहर